Hello friends, welcome to my channel. I am Dr. Om Pratap Singh. So today topic is best medicine for allergy. आज हम इसके ऊपर बात करेंगे एलर्जी। फर्स्ट टैबलेट इज सिट्रजिन। मार्केट में यह अलग अलग ब्रांड नेम से भी आती है। यह एक एंटी हिस्टामिन दवा है जो एलर्जी के सिम्टम्स का इलाज करने में मदद करती है, जैसे कंजक्टिवाइटिस, रेड रैशेस, आँखों में जलन, छींकें एंड मोशन सिकनेस। नेक्स्ट टैबलेट इज लीवोसिट्रजिन टैबलेट। यह भी एंटी हिस्टामिन मेडिसिन है जो एलर्जी जैसे फीवर, कंजक्टिवाइटिस और स्किन रैशेस, रनी नोज, स्नीजिंग, इचिंग में भी मदद करती है। जब सिट्रजिन से काम नहीं होता तब हम इस लीवोसिट्रजिन का यूज़ करते हैं। यह 5 mg 10 mg में मार्केट में अवेलेबल है। नेक्स्ट टैबलेट इज एविल 25 साल्ट नेम फेनेरामिन मिलेट टैबलेट। यह आमतौर पर आँखों में जलन, छींकें, मोशन सिकनेस, रनी नोज में मदद करती है। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं, जैसे एलर्जिक रिएक्शन, सांस लेने में तकलीफ, धुंधली दृष्टि, डिप्रेशन। सो गाइस, डॉक्टर की सलाह से इस दवाई का यूज़ करें। नेक्स्ट टैबलेट इज एलग्रा साल्ट नेम फेक्सोफेनाडिन hydrochloride tablet. It is a antihistamine used for relief allergy symptoms such as watery eyes, runny nose, itching eyes, nose bleeding, sneezing, hives and itching. Warning: do not use any medicine without doctor prescription. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।